Hello, my dear students and viewers. Welcome to my channel Learn O Mania. मैं हुसैनी सर आपका स्वागत करता हूं मेरी चैनल लर्न ओ मेनिया पर। आज हम ITI बच्चों के लिए जो रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग ट्रेड में पढ़ते हैं उनके फर्स्ट ईयर एज वेल एज सेकेंड ईयर के बच्चों के लिए एक चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। चैप्टर का नाम है ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग सिस्टम। ठीक है, ये ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग सिस्टम उनके फर्स्ट ईयर एज वेल एज सेकेंड ईयर के सिलेबस में है। सो आज हम यही चैप्टर स्टार्ट करेंगे। ये हमारा पहला पार्ट होगा। मैं 2 या 3 पार्ट्स में ये पूरा चैप्टर डिटेल में कवर अप करने की कोशिश करूँगा और मेरा टारगेट जो है वो ITI का सिलेबस रहेगा। सो प्लीज़ मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो ITI के सिलेबस के हिसाब से डिज़ाइन करके पढ़ा रहा हूँ। आज का पार्ट स्टार्ट करने से पहले प्लीज मैं आपको जल्दी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये वीडियो के नीचे जो लाल कलर का सब्सक्रिप्शन का बटन आपको दिख रहा होगा, प्लीज उसे प्रेस करके मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही में जो बेल आइकन का बटन बना हुआ है, प्लीज वो बेल आइकन के बटन को भी दबा लें ताकि जैसे ही मैं मेरी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले और आप मेरी वीडियो को देख पाएं। मेरी और एक रिक्वेस्ट होगी कि प्लीज़ जब आप मेरी वीडियोस को देखते हैं तो वीडियोस को पूरा देखा कीजिए और प्लीज़ वीडियो को देखने पर लाइक बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। आपका लाइक बटन दबाना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। आपके लाइक बटन दबाने से मुझे मोटिवेशन मिलता है, मुझे इंस्पिरेशन मिलता है कि मैं ऐसी ही वीडियोस आपके लिए बनाता रहूं। मैं 2 सब्जेक्ट्स के वीडियोस बनाता हूं, एक RAC ट्रेड थियोरी के लिए और दूसरा वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस के लिए। आप मेरे वीडियोस मेरी चैनल पे देख सकते हैं। आपकी किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी क्वेरी है, कोई भी कमेंट है, प्लीज़ आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भेज सकते हैं। मैं आपकी क्वेरीज ज़रूर सॉल्व करने की कोशिश करूँगा, आपकी क्वेरीज ज़रूर अटेंड करूँगा। तो चलिए ज़्यादा देरी न करते हुए आज का पार्ट हम स्टार्ट करते हैं। चैप्टर है ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग सिस्टम। अब चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम देख लेते हैं कि जो ऑटोमोबाइल है, जो गाड़ी है, गाड़ी के ऊपर कौन से हीट लोड एक्ट करते हैं। ठीक है, कौन से हीट लोड गाड़ी पर आते हैं। सबसे पहला ऊपर की तरफ से सनलाइट का हीट लोड। ठीक है, ये गाड़ियों के शीशों से सनलाइट जो अंदर आती है, ठीक है, सूरज की धूप। गाड़ियों की बॉडी जो मेटल के पतरे की बनी रहती है वो मेटल के पतरे से भी अंदर आ सकती है। मेटल के पतरे से वाया कंडक्शन अंदर आ सकती है धूप। ठीक है, और अंदर का तापमान बढ़ सकता है। शीशों से वाया कंडक्शन भी और शीशों से वाया रेडिएशन भी धूप अंदर आ सकती है। तो ये ऊपर की सनलाइट की धूप गाड़ियों में नीचे की तरफ से जो है वो नीचे रोड की हीट लग सकती है। रोड की हीट गाड़ियों के अंदर आ सकती है वाया कंडक्शन एंड कन्वेक्शन। ठीक है, आगे जो गाड़ी का इंजन रहता है, ये इंजन भी काफ़ी गर्म होता है, तो इंजन की हीट गाड़ियों के सीटिंग एरिया में आ सकती है, इससे भी हीट लोड बढ़ता है। प्लस इंजन का जो एग्जॉस्ट का धुआं निकलता है, ठीक है, जो एग्जॉस्ट गैसेस निकलते हैं, ये एग्जॉस्ट पाइप पूरा गाड़ी के नीचे से होता हुआ जाता है। ठीक है, तो ये एग्जॉस्ट पाइप की जो गर्मी है, काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है एग्जॉस्ट पाइप, तो एग्जॉस्ट पाइप की गर्मी भी सीटिंग एरिया के अंदर आती है। सो ये इतने सारे हीट लोड होते हैं गाड़ी के सीटिंग एरिया के अंदर और इससे गाड़ी के अंदर जो सीटिंग एरिया है वहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और ये टेम्परेचर जब गाड़ी खड़ी रहती है, स्टेडी रहती है, धूप में एक जगह खड़ी रहती है, तो ये टेम्परेचर और भी ज़्यादा बढ़ता है एज कंपेयर टू जो गाड़ी रनिंग में है। गाड़ी अगर रनिंग में होती है तो एयर जो है वो एयर फ्लो होते रहती है, तो इससे गाड़ी का टेम्परेचर, अंदर का टेम्परेचर इतना नहीं बढ़ता। लेकिन अगर वो गाड़ी एक जगह स्टेडी रहती है और गाड़ियों के शीशे बंद रहते हैं तो अंदर बहुत सारी हॉट गैस जमा हो जाती है, इससे गाड़ी का टेम्परेचर और भी ज़्यादा बढ़ता है। सो रिमेंबर,
एक जगह स्टेडी गाड़ी है जिसके शीशे वगैरह बंद है, उसका टेम्परेचर और भी ज्यादा होगा एज कंपेयर टू जो कार है वो रनिंग में हो। सो ये सारे इतने सारे हीट लोड गाड़ी के सिटिंग एरिया में होते हैं, और यही हमें देखना है कि ये हीट लोड हम गाड़ी का एयर कंडीशनिंग चला के हीट लोड कैसे कम करें। हम गाड़ी के एयर कंडीशनिंग जो अलग अलग कंपोनेंट्स हैं उसकी जानकारी लेंगे। तो चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। गाड़ी में जो एयर कंडीशनिंग सबसे पहले स्टार्ट हुआ था वो इंट्रोड्यूस हुआ था इन द ईयर 1940। 1940 ये साल में गाड़ी के अंदर एयर कंडीशनिंग सिस्टम्स लगाई जाना शुरू हुई। ठीक है, और उसके बाद बहुत सारे चेंजेस हुए हैं सिस्टम की डिज़ाइन में, और ख़ास करके कंप्रेसर में बहुत सारे चेंजेस हुए हैं। जो सबसे पुराने मशीन्स थे उसमें रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर, ठीक है, 2 पिस्टन वाला रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर चलता था। उसके बाद रेसिप्रोकेटिंग टेक्नोलॉजी बेस्ड स्वॉश प्लेट कंप्रेसर या वूबल प्लेट कंप्रेसर मार्केट में आया। ठीक है, वो गाड़ियों में इस्तेमाल होने लगा। स्वॉश प्लेट एंड वूबल प्लेट के बाद जो लेटेस्ट गाड़ियों में चल रहा है, जो लेटेस्ट गाड़ियों में कंप्रेसर आ रहा है, वो होता है स्क्रॉल कंप्रेसर। स्क्रॉल कंप्रेसर भी आजकल गाड़ियों के एयर कंडीशनिंग सिस्टम्स में आ चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ये स्लाइड पर देखिए लिखा हुआ है, ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग सिस्टम हैज मोर और लेस द सेम कंपोनेंट्स यूज इन विंडो एयर कंडीशनर। जैसे विंडो एयर कंडीशनर में होता है, जो जो कंपोनेंट्स होते हैं मैकेनिकल कंपोनेंट्स, वही गाड़ियों के एयर कंडीशनिंग सिस्टम में होते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं ये कंप्रेसर से निकलती हुई ये डिस्चार्ज लाइन कंडेंसर में जा रही है। कंडेंसर के बाद जो है वो रिसीवर ड्रायर है। रिसीवर ड्रायर के बाद ये लिक्विड लाइन होते हुए यहाँ पर एक्सपेंशन डिवाइस आई। ठीक है, एक्सपेंशन डिवाइस इवेपोरेटर में, इवेपोरेटर के बाद देखिए ये लो साइड सक्शन लाइन, एंड लो साइड सक्शन लाइन वापस कंप्रेसर में। सो एग्जैक्टली सेम ही चीज़ है जो नॉर्मली एनी विंडो एयर कंडीशनर में जो मैकेनिकल सिस्टम है वही गाड़ियों के सिस्टम में होती है। सिर्फ फर्क ये है कि जो ये कंपोनेंट्स हैं उनकी डिज़ाइनिंग थोड़ी अलग है, यही दोनों में डिफरेंस है। The refrigeration cycle is same but the design of the component is different. आप देख सकते हैं ये है एक ओवरऑल गाड़ियों के रेफ्रिजरेशन सिस्टम का पूरा हिस्सा। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये डायग्राम में ये कुछ इस तरीके से होता है गाड़ियों का रेफ्रिजरेशन सिस्टम। कंप्रेसर यहाँ पर, कंप्रेसर से निकलती हुई ये डिस्चार्ज लाइन, देखिए ये कंडेंसर में डिस्चार्ज लाइन, ये कंडेंसर की आउटलेट, कंडेंसर की आउटलेट पर ये लिक्विड रिसीवर लगा हुआ है। लिक्विड रिसीवर से होते हुए जो लाइन है लिक्विड लाइन वो इवेपोरेटर असेंबली में गई है। ये पूरी असेंबली जो यहाँ दिख रही है ये गाड़ी के डैशबोर्ड के अंदर होती है। इसके अंदर ही आपको मेटरिंग डिवाइस या एक्सपेंशन डिवाइस और इवेपोरेटर कॉइल और ब्लोवर मिलेगा, और वहाँ से ये वापस सक्शन लाइन रिटर्न आते हुए कंप्रेसर की तरफ। चलिए आइए ये सिस्टम को डिटेल में स्टडी करते हैं। गाड़ियों का जो एयर कंडीशनिंग सिस्टम है वो बेसिकली 3 काम, मोस्ट प्रॉब्ली 3 काम करता है। गाड़ियों के अंदर सिटिंग एरिया के अंदर या तो हीटिंग करने का काम, जिसे हम विंटर एयर कंडीशनिंग भी कह सकते हैं, या सिटिंग एरिया के अंदर कूलिंग करने का काम, जिसे हम समर एयर कंडीशनिंग कहते हैं, एंड सिटिंग एरिया के अंदर डीह्यूमिडिफिकेशन का काम, अंदर सिटिंग एरिया के अंदर की ह्यूमिडिटी को कम करना, डीह्यूमिडिफाई करना। ये मेन 3 काम हैं जो गाड़ियों के एसी को करने होते हैं, या कन्फाइंड स्पेस के अंदर सिटिंग एरिया के अंदर हीटिंग, या सिटिंग एरिया के अंदर कूलिंग, या सिटिंग एरिया के अंदर डीह्यूमिडिफिकेशन। खैर ये जो डीह्यूमिडिफिकेशन है ये तो करता ही है गाड़ियों का एसी, चाहे कोई भी कंडीशन में हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। द मेन पर्पस ऑफ कार एयर कंडीशनिंग इन व्हीकल्स, इंडिया जैसी कंट्री में जहाँ एम्बिएंट टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, वहाँ गाड़ियों के अंदर जो एयर कंडीशनिंग सिस्टम है उसका मेन काम है सीटिंग एरिया के अंदर कंफर्टेबल टेम्परेचर बनाना। सिटिंग एरिया के अंदर कंफर्टेबल टेम्परेचर, आपको मालूम है ह्यूमन कंफर्ट के लिए जो कंफर्टेबल टेम्परेचर है
वो 24 डिग्री सेल्सियस ये होता है कंफर्टेबल टेम्परेचर, और रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो है वो तकरीबन 50% से 55% के आसपास रिलेटिव ह्यूमिडिटी मेंटेन करनी होगी। ये होता है कंफर्ट जोन। सो गाड़ियों के एयर कंडीशनिंग सिस्टम का यही काम होगा कि वो कन्फाइंड स्पेस के अंदर, सिटिंग एरिया के अंदर एक कंफर्टेबल टेम्परेचर बना के रखें और एक अच्छी ह्यूमिडिटी मेंटेन करके रखें। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। गाड़ियों के एयर कंडीशनर की कूलिंग कैपेसिटी, जो सिस्टम होती है एयर कंडीशनिंग सिस्टम गाड़ियों में, उसकी कूलिंग कैपेसिटी जो है वो 1 टन से लेकर 4 टन तक की हो सकती है। कूलिंग कैपेसिटी डिपेंड करता है कि गाड़ी कितनी बड़ी है। जितनी गाड़ी बड़ी होगी उसका सिटिंग एरिया भी उतना ही बड़ा होगा। ठीक है, उसका इंटरनल एरिया जो हमें कंट्रोल करना है, जहाँ जो हमें एयर कंडीशन करना है, बड़ी गाड़ी का बड़ा एरिया होगा। तो गाड़ियों में जो लगती है सिस्टम वो 1 टन से लेकर 4 टन तक की हो सकती है। ठीक है, अगर छोटी गाड़ी है तो 1 टन की मशीन होगी, अगर बड़ी गाड़ी है, सपोजिंग वैनिटी वैन्स वगैरह है, ठीक है, तो ऐसी वैनिटी वैन्स वगैरह में 4 टन तक की मशीन हो सकती है। सो ये है टनेज के बारे में। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। जो गाड़ियों का एयर कंडीशनिंग सिस्टम है, मैंने 1-2 स्लाइड पहले कहा था आपसे, जो कंफर्टेबल टेम्परेचर है ह्यूमन कंफर्ट के लिए वो होता है तकरीबन 24 डिग्री सेल्सियस के आसपास। लेकिन गाड़ियां चूंकि रास्ते पे चलती है, गाड़ियों का जो एयर कंडीशनिंग सिस्टम है वो कुछ इस तरह डिज़ाइन किया हुआ रहता है, कुछ इस तरह बनाया हुआ रहता है और कुछ इस तरीके से काम करता है कि वो एयर कंडीशनिंग सिस्टम गाड़ी के सिटिंग एरिया का जो तापमान है वो बाहर एम्बिएंट तापमान के मुकाबले 8 डिग्री से लेकर 11 डिग्री सेल्सियस तक गाड़ियों के सिटिंग एरिया का तापमान कम कर सकेगा ये यूनिट। सो गाड़ियों की जो एयर कंडीशनिंग सिस्टम है वो आपके बाहर के तापमान के मुकाबले सिटिंग एरिया का तापमान तकरीबन 8 डिग्री सेल्सियस से लेकर 11 डिग्री सेल्सियस तक कम कर पाएगा। ठीक है, बाहर अगर बहुत ज़्यादा तापमान है तो गाड़ी के अंदर जो होगा बाहर के तापमान के मुकाबले तकरीबन 10-11 डिग्री सेल्सियस के आसपास का टेम्परेचर गाड़ी के अंदर कम हो सकता है। अगर एयर कंडीशनिंग सिस्टम, ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग सिस्टम ज़्यादा एफिशिएंट है सो ज़्यादा टेम्परेचर भी कम कर पाएगी, लेकिन इसके लिए आपको माइलेज कम हो जाएगा। जितना आप एयर कंडीशनिंग सिस्टम रन करेंगे गाड़ी का माइलेज कम होता जाएगा, बिकॉज इंजन के ऊपर ही लोड आएगा एयर कंडीशनिंग सिस्टम का। सो गाड़ियों में जो है अगर कन्फाइंड स्पेस के अंदर टेम्परेचर 8 से 10 या 11 डिग्री सेल्सियस, अगर कन्फाइंड स्पेस का टेम्परेचर कम है बाहर के टेम्परेचर के मुकाबले, तो गाड़ी का एयर कंडीशनिंग सिस्टम आप कह सकते हैं बराबर सही से काम कर रहा है। और ये जो मैं 8 डिग्री सेल्सियस से 11 डिग्री सेल्सियस मैंने जो यहाँ लिखा हुआ है, अगर आप उसको फ़ारेनहाइट में चेंज करें तो अबाउट 15 डिग्रीज टू अबाउट 20 डिग्रीज फ़ारेनहाइट टेम्परेचर कम होगा गाड़ी के सिटिंग एरिया का एज कंपेयर टू एम्बिएंट टेम्परेचर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब लेट अस स्टार्ट गाड़ी का जो एयर कंडीशनिंग सिस्टम, एक्चुअल एयर कंडीशनिंग सिस्टम क्या क्या चीज़ें होती है और कहाँ कहाँ कौन सी चीज़ें होती है वो डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। सो गाड़ियों के एयर कंडीशनिंग सिस्टम, ऑटोमोटिव एयर कंडीशनिंग सिस्टम में ये फॉलोइंग पार्ट्स होते हैं जो यहाँ मैंने लिस्ट किए हुए हैं। सबसे पहला कंप्रेसर, ठीक है, कंप्रेसर के बाद कंडेंसर, कंडेंसर के बाद रिसीवर ड्रायर हो सकता है या एक्यूमुलेटर हो सकता है। ये आप याद रखिए, गाड़ियों में कंडेंसर के बाद या रिसीवर ड्रायर होगा। कंडेंसर के बाद अगर रिसीवर ड्रायर नहीं है तो उस गाड़ी में आपको सक्शन लाइन में एक्यूमुलेटर मिलेगा। ये दोनों चीज़ों में से कोई भी एक ही चीज़ होगी गाड़ियों के एयर कंडीशनिंग सिस्टम में लगी हुई। चलिए उसके बाद थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व एज मीटरिंग डिवाइस, एज एक्सपेंशन डिवाइस थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व हो सकता है या ओरिफाइस ट्यूब लगी हुई हो सकती है या थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन ब्लॉक वाल्व लगा हुआ हो सकता है।
एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इवेपोरेटर। तो ये बेसिक इतने कंपोनेंट्स हैं ऑटोमोटिव एयर कंडीशनिंग सिस्टम में, कंप्रेसर, कंडेंसर, रिसीवर ड्रायर और एक्यूमुलेटर, ये दोनों में से एक। और एक्सपेंशन डिवाइस के तौर पर थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व हो सकता है, या ओरिफाइस ट्यूब हो सकती है, या थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन ब्लॉक वाल्व हो सकता है, एंड द लास्ट वन इवेपोरेटर। ये होता है मैकेनिकल कंपोनेंट्स, इतने मैकेनिकल कंपोनेंट्स होते हैं गाड़ियों के एयर कंडीशनिंग सिस्टम में। चलिए आइए अब इसमें से हम एक एक को स्टडी करेंगे। सबसे पहला है कंप्रेसर। आप जानते हैं कंप्रेसर को एयर कंडीशनिंग एंड रेफ्रिजरेशन सिस्टम का दिल कहा जाता है। सो हम पहले यहीं से स्टार्ट करते हैं। आप ये फिगर में देख सकते हो, ये है गाड़ियों में लगा हुआ कंप्रेसर। ठीक है, मैंने आपसे पहले ही कहा, पहले पुराने टाइम पर गाड़ियों में रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर, 2 सिलेंडर 2 पिस्टन वाला रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर इस्तेमाल किया जाता था, जो इंजन की सहायता से पुली और बेल्ट से घूमता था। आजकल गाड़ियों में स्वॉश प्लेट कंप्रेसर, या जिसको वूबल प्लेट कंप्रेसर भी कहते हैं, स्वॉश प्लेट कंप्रेसर यूज होता है, या स्क्रॉल कंप्रेसर यूज होता है। ठीक है, ज्यादातर गाड़ियों में स्वॉश प्लेट कंप्रेसर ही यूज किया जा रहा है। ये स्वॉश प्लेट कंप्रेसर और कुछ नहीं, एक तरह का रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर ही है, जिसमें पिस्टन जो है वो 5 या 6 या 7 पिस्टन तक लगे हो सकते हैं। बट स्वॉश प्लेट जो है वो एक प्लेट के हिसाब से उसका एक नाम पड़ गया है स्वॉश प्लेट कंप्रेसर, बाकी है वही रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर। अब ये डायग्राम में जो ये कंप्रेसर हमें यहाँ दिख रहा है, दिस इज स्वॉश प्लेट कंप्रेसर, इसी को कहते हैं स्वॉश प्लेट कंप्रेसर। स्वॉश प्लेट कंप्रेसर में देखिए सबसे यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर मैग्नेटिक क्लच प्लेट होती है। ठीक है, जो हमें एनर्जाइज करनी पड़ती है 12 वोल्ट की लाइन से। सो सबसे पहले जो फ्रंट में प्लेट दिख रही है वो है मैग्नेटिक क्लच प्लेट। मैग्नेटिक क्लच प्लेट के बाद ये जो हिस्सा है, ठीक है, ये हिस्से में हमें यहाँ पुली दिख रही है। ये पुली जो है वो हमें घुमानी पड़ेगी बेल्ट के जरिए इंजन के द्वारा। ये पुली के ऊपर जो बेल्ट लगा होगा वो बेल्ट इंजन से रन करेगा, जिससे ये पुली घूमेगी। ठीक है, ये यहाँ पर आप ये वायर देख सकते हो, ये वायर जो है वो पुली के अंदर बनी हुई सोलोनाइट कॉइल को सप्लाई देने के लिए 12 वोल्ट की सप्लाई। ठीक है, तो पुली के बीचों बीच में एक कॉइल होती है, ये कॉइल 12 वोल्ट की सोलोनाइट कॉइल है, और ये कॉइल की वजह से ये आगे की जो मैग्नेटिक क्लच प्लेट है वो वर्क करती है। अगर कॉइल को हम सप्लाई ऑन करेंगे तो कॉइल मैग्नेटाइज होगी, चुंबकीय क्षेत्र बनाएगी, जिससे ये मैग्नेटिक कॉइल जो है वो अंदर की तरफ खींचे जाएगी, और ये पुली जो है वो लॉक हो जाएगा और कंप्रेसर ऑन हो जाएगा। अगर ये हम यहाँ से ये 12 वोल्ट की सप्लाई ऑफ कर देते हैं तो अंदर जो सोलोनाइट कॉइल बनी हुई है उसको सप्लाई जानी बंद हो जाएगी, सोलोनाइट कॉइल डीमैग्नेटाइज हो जाएगी। जैसे ही सोलोनाइट कॉइल डीमैग्नेटाइज होती है, ये जो मैग्नेटिक क्लच प्लेट है वो मैग्नेटिक क्लच प्लेट स्प्रिंग टेंशन की वजह से फिर से पीछे हट जाएगी पुली से, और पुली जो है वो डिसएंगेज हो जाएगा, पुली डिसएंगेज हो जाएगा। अब ये जो पुली है वो अंदर शाफ्ट को लॉक नहीं करेगा। ठीक है, अब ये जो पुली है वो इंजन की सहायता से पुली जस्ट खाली घूमता रहेगा, लेकिन कंप्रेसर का जो शाफ्ट है उसे लॉक नहीं करेगा, उसे नहीं घुमाएगा। ठीक है, तो इसको कहते हैं हम लोग फ्री व्हीलिंग ऑफ पुली। ठीक है, पुली जो है वो फ्री व्हीलिंग कर रहा है। जब पुली मैग्नेटाइज होकर जब शाफ्ट को लॉक करता है तभी शाफ्ट घूमता है। अगर पुली के अंदर की जो कॉइल है वो डीमैग्नेटाइज्ड है, तब पुली खाली इंजन की वजह से पुली खाली घूमते रहता है, शाफ्ट को नहीं घुमाता। जब पुली सिर्फ घूम रहा है, कंप्रेसर का शाफ्ट नहीं घूम रहा, खाली पुली घूम रहा है ऊपर से, इसको कहा जाता है फ्री व्हीलिंग। तो ये टर्म जो है आप याद रखिएगा, फ्री व्हीलिंग मतलब
कॉम्प्रेसर चल नहीं रहा है, खाली ऊपर पुली घूम रहा है। ठीक है, कॉम्प्रेसर ऑन कब होगा? जब हम ये वायर के जरिए कॉइल को 12 वोल्ट की सप्लाई देंगे तब। और ये सप्लाई ऑन कब होगी? जब हम गाड़ी के अंदर एयर कंडीशनर ऑन करेंगे तब। ठीक है, आप सपोजिंग गाड़ी में बैठे, आपने गाड़ी का इंजन स्टार्ट किया, आपने गाड़ी का इग्निशन ऑन किया तो इंजन स्टार्ट हो गया। ठीक है, इंजन जैसे ही स्टार्ट होगा ये जो पुली है ये फ्री व्हीलिंग करने लगेगा। ठीक है, एयर कंडीशनर आपका अभी तक चालू नहीं हुआ है, कंप्रेसर अभी तक चालू नहीं हुआ है, सिर्फ ये जो पुली है ये फ्री व्हीलिंग करेगी। ठीक है, जैसे ही अंदर बैठा हुआ जो ड्राइवर है या अंदर बैठे हुए लोग हैं, जैसे ही वो एयर कंडीशनर ऑन करेंगे, एयर कंडीशनर का स्विच ऑन करेंगे, वैसे ही उस वक्त यहां से 12 वोल्ट की सप्लाई आएगी ये लाइन के जरिए बैटरी से, और ये सप्लाई जो है सोलोनाइट को जाएगी। सोलोनाइट जो है वो मैग्नेटिक इफेक्ट की वजह से मैग्नेटिक क्लच प्लेट को खींचेगा और तब जाके ये मैग्नेटिक क्लच प्लेट पुली को लॉक करेगी शाफ्ट पर। ठीक है, अब पुली के साथ साथ शाफ्ट घूमने लगेगा और कंप्रेसर काम करने लगेगा और हमें सिटिंग एरिया के अंदर कूलिंग इफेक्ट मिलने लगेगा। सो इंजन याद रखिए आप, इंजन ऑन होते ही एयर कंडीशनर ऑन नहीं होता। एयर कंडीशनर ऑन करने के लिए हमें एसी ऑन का बटन दबाना पड़ेगा, हमें एसी को ऑन करना पड़ेगा। जैसे ही एसी को ऑन करेंगे तब जाके मैग्नेटिक कॉइल को 12 वोल्ट की सप्लाई मिलती है, तब जाके मैग्नेटिक कॉइल सोलोनाइट कॉइल जो है वो मैग्नेटाइज होगी, मैग्नेटिक क्लच प्लेट को खींचेगी और तब जाके ये जो पुली है वो शाफ्ट के ऊपर लॉक होगा और शाफ्ट घूमना स्टार्ट करेगा और कंप्रेसर ऑन होगा। ठीक है, अदरवाइज अगर हम एयर कंडीशनर ऑफ रखा है तो ये जो है जब तक इंजन चलेगा, बेल्ट की वजह से ये जो फ्लाई व्हील है ये खाली फ्री व्हीलिंग करता रहेगा जब तक इंजन चलेगा। सो होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। आगे की असेंबली आपको एक ओवरऑल उसका थोड़ा आइडिया मिला होगा, आपको पता चल गया होगा कंप्रेसर काम कब करेगा और काम कब नहीं करेगा। अच्छा, इसके अलावा आप देख सकते हैं ये है डिस्चार्ज लाइन, यहाँ हम डिस्चार्ज का कनेक्शन करेंगे और ये है डिस्चार्ज सर्विस पोर्ट। आप ये देख सकते हैं यहाँ पर से हम सर्विसिंग कर सकते हैं। ये है डिस्चार्ज सर्विस पोर्ट। यहाँ पर पीछे की तरफ है ये है सक्शन साइड, यहाँ पर हम सक्शन लाइन फिट करेंगे। सो ये तरफ इस कंप्रेसर के हिसाब से दिस इज द डिस्चार्ज लाइन एंड दिस इज सक्शन लाइन। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, कंप्रेसर इज द हार्ट ऑफ एयर कंडीशनिंग सिस्टम। कोई भी एयर कंडीशनिंग रेफ्रिजरेशन सिस्टम, कंप्रेसर उसका मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, इसीलिए कंप्रेसर को सिस्टम का हार्ट कहा जाता है, दिल कहा जाता है। ठीक है, पुराने ज़माने में मैंने बताया पहले 2 सिलेंडर वाले रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर यूज़ होते थे, लेकिन आजकल स्वॉश प्लेट कंप्रेसर या जिसे वूबल प्लेट कंप्रेसर कहा जाता है ये कंप्रेसर यूज़ होते हैं। ये देखा जाए तो ये दोनों भी एक तरह से रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर ही है। इसमें भी पिस्टन वगैरह यूज होता है, लेकिन इसका पिस्टन का काम करने का तरीका कुछ अलग है। पिस्टन इसमें भी सिलेंडर के अंदर टू फ्लो मूव होगा, लेकिन इसमें कनेक्टिंग रॉड, कनेक्टिंग रिंग की जगह पे स्वॉश प्लेट लगी होती है जो पिस्टन को मूव कराती है टू एंड फ्रो सिलेंडर के अंदर। बाकी है ये रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर ही, पिस्टन इसमें भी होता है, बट द ओनली डिफरेंस इज अबाउट कनेक्टिंग रिंग एंड कनेक्टिंग रॉड की जगह पर यहाँ पर एक प्लेट होती है जो एक इंक्लाइन पोजीशन में रहती है अंदर, और उस प्लेट को ही स्वॉश प्लेट कहते हैं या वूबल प्लेट कहते हैं। बाकी है ये रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर ही। ठीक है, इसमें 5 पिस्टन, 6 पिस्टन, 7 पिस्टन तक का हो सकते हैं। ठीक है, और आजकल लेटेस्ट जो गाड़ियों में आना स्टार्ट हुआ है वो है स्क्रॉल कंप्रेसर। अब गाड़ियों के रेफ्रिजरेटिंग मशीन में स्क्रॉल कंप्रेसर भी आने लगे हैं। ठीक है, अगर बड़ी बस वगैरह है, ठीक है, जो आपको एयर कंडीशनिंग करनी है तो आप उसमें स्क्रॉल कंप्रेसर, बड़ा स्क्रॉल कंप्रेसर लगा सकते हो।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। कॉम्प्रेसर इज माउंटेड ऑन ब्रैकेट्स नियर द इंजन। जो गाड़ियों का कॉम्प्रेसर होता है वो कॉम्प्रेसर इंजन से जितना इंजन से पास होगा उतना अच्छा है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं ये कॉम्प्रेसर है जो ऐसी ब्रैकेट पर माउंट होगा। अलग अलग कंपनी अपने हिसाब से कॉम्प्रेसर की पोजीशन, कॉम्प्रेसर की माउंटिंग चेंज करती है। तो बेसिकली जो है वो आपको इंजन के आसपास फ्लाई व्हील के साथ अटैच्ड ये कॉम्प्रेसर मिलेगा। कॉम्प्रेसर जो है वो इंजन के साथ फ्लाई व्हील से अटैच होगा। जैसे ही हम इंजन ऑन करेंगे वैसे ही फ्लाई व्हील जो है वो फ्री व्हीलिंग करना स्टार्ट कर देता है। ठीक है, अब ये देखिए मैंने ये स्लाइड के ऊपर ये पूरी कंप्रेसर की आगे की पुली और मैग्नेटिक कॉइल असेंबली पूरी बताई है। ये आगे की सबसे पहली प्लेट मैग्नेटिक क्लच प्लेट। मैग्नेटिक क्लच प्लेट के पीछे ये होगा ये पुली मैकेनिज्म। ये पुली के ऊपर बेल्ट लपटा होता है जो इंजन से चलता है। ठीक है, ये पुली के अंदर यहाँ पर पुली बियरिंग है और पुली के अंदर ये सोलोनाइट कॉइल है। ये सोलोनाइट कॉइल को हम इस वायर के जरिए 12 वोल्ट की सप्लाई देते हैं। ठीक है, ये पूरी असेंबली एक साथ में असेंबल की रहती है। जब हम 12 वोल्ट की सप्लाई इस कॉइल को देंगे, ये कॉइल अंदर फ्लाई व्हील के अंदर फिक्स होती है। ठीक है, जैसे ही ये कॉइल को हम सप्लाई देंगे ये कॉइल मैग्नेटाइज होगी। मैग्नेटाइज होते ही ये मैग्नेटिक क्लच प्लेट को अंदर की ओर खींचेगी। ठीक है, ये तो पूरा आपको सेपरेट करके बताया हुआ है। मैग्नेटिक क्लच प्लेट जैसे ही अंदर जाएगी, ठीक है, तब जाकर ये जो पुली है ये अंदर कंप्रेसर के बने शाफ्ट के ऊपर लॉक होगा। अन्यथा ये पुली खाली फ्री व्हीलिंग करता रहेगा, कंप्रेसर का जो शाफ्ट है उसे नहीं घुमाएगा। ये कंप्रेसर के शाफ्ट को एंगेज कब करेगा? जब यहाँ से हम 12 वोल्ट की सप्लाई देकर ये सोलोनाइट कॉइल को मैग्नेटाइज करेंगे तब। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, देखिए हमने यहाँ पर वही चीजें लिखी हुई है। As soon as the engine is started, the compressor pulley starts to rotate freely as it is driven by the engine. जैसे ही इंजन स्टार्ट होगा ये जो कंप्रेसर का पुली है ये फ्री व्हीलिंग करना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन कंप्रेसर अभी तक काम करना स्टार्ट नहीं किया है। ठीक है, ये खाली ऊपर का जब पुली घूमता रहेगा तो इसको क्या कहा जाता है? फ्री व्हीलिंग। और जैसे ही हम कंप्रेसर को ऑन करेंगे, ठीक है, जैसे ही हम 12 वोल्ट की सप्लाई देंगे, जैसे ही हम एसी को ऑन करेंगे, मतलब हम 12 वोल्ट की सप्लाई जो है वो कंप्रेसर कॉइल को, सोलेनोइड कॉइल को भेज रहे हैं और कंप्रेसर जैसे ही काम करने लगेगा, ये जो कंप्रेसर है, अब ये डायग्राम में पूरा आप एयर कंडीशनिंग सिस्टम देख सकते हो गाड़ी का। ये जो कंप्रेसर है ये कंप्रेसर सक्शन लाइन से, ये तरफ ब्लू कलर की बनी हुई सक्शन लाइन है, सक्शन लाइन से लो टेम्परेचर लो प्रेशर की गैस को, वेपर रेफ्रिजरेंट को सक करेगा, उसे कंप्रेस करके उसे दबा करके चेंज करेगा उसे हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर में और डिस्चार्ज लाइन द्वारा डिस्चार्ज कर देगा। ठीक है, तो ये काम करने लगेगा कंप्रेसर जैसे ही आप एयर कंडीशनिंग मशीन ऑन करते हो। ठीक है, अब यहाँ से ये जो हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की वेपर रेफ्रिजरेंट थी वो नेक्स्ट कंपोनेंट में आएगी, ये कंडेंसर में। अब कंडेंसर का काम क्या है ये आपको पता होगा ही। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए ये पूरा स्वॉश प्लेट कंप्रेसर की असेंबली है। ठीक है, ये पूरा स्वॉश प्लेट कंप्रेसर को खोल करके यहाँ बताया हुआ है। आप देख सकते हैं ये स्वॉश प्लेट कंप्रेसर में यहाँ पर ये मैग्नेटिक क्लच असेंबली पड़ी हुई है, ये फ्लाई व्हील, ये कंप्रेसर का फ्रंट साइड, ये कंप्रेसर की बैक साइड और ये कंप्रेसर की मिडिल साइड। अब ये कंप्रेसर आप देख सकते हैं, ये जो पूरी असेंबली है ये पूरी असेंबली नट बोल्ट के द्वारा, ये पूरे कंप्रेसर के तीनों हिस्से नट बोल्ट द्वारा असेंबल होते हैं। और जहां पर असेंबली हुई है वहां पर ओ रिंग होती है, ओ रिंग। ठीक है, ओ रिंग होती है
पूरी असेंबली को सील करने के लिए, ताकि अंदर से रेफ्रिजरेंट और ऑयल का लीकेज ना हो। सो गाड़ियों में कंप्रेसर को सील करने के लिए जो सील इस्तेमाल की जाती है वो रिमेंबर वो ओ रिंग होती है। ठीक है, तो गैस्केट्स की जगह पर यहाँ पर ओ रिंग का इस्तेमाल किया जाता है, गैस्केट्स का इस्तेमाल नहीं किया जाता कंप्रेसर को सील करने के लिए। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से स्वॉश प्लेट कंप्रेसर के पिस्टन दिखते हैं। ये 7 पिस्टन का स्वॉश प्लेट कंप्रेसर है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये पूरी 7 पिस्टन के लिए ये पूरी वाल्व प्लेट की असेंबली है। दिस इज सक्शन वाल्व रीड और यहाँ पर ये है डिस्चार्ज वाल्व रीड। गाड़ियों के कंप्रेसर के अंदर जो कंप्रेसर ऑयल यूज किया जाता है वो कंप्रेसर ऑयल होता है POE ऑयल। POE ऑयल का फुल फॉर्म है पॉलियोल ईस्टर ऑयल या पैग ऑयल। पैग ऑयल का फुल फॉर्म है पॉली अल्काइलिन ग्लाइकोल ऑयल। ठीक है, तो गाड़ियों के जो कंप्रेसर हैं वो कंप्रेसर में आपको या तो POE ऑयल मिलेगा पॉलियोल ईस्टर ऑयल, या पैग ऑयल मिलेगा पॉली अल्काइलिन ग्लाइकोल ऑयल। ये जो दोनों ही ऑयल है, ये दोनों ही ऑयल नेचुरल ऑयल नहीं है, ये दोनों ही ऑयल सिंथेटिक ऑयल है, मतलब बनाए हुए ऑयल है। ये नेचुरली ऑयल अवेलेबल नहीं है। ये दोनों POE ऑयल एज वेल एज पैग ऑयल। आज का फर्स्ट पार्ट ऑटोमोबाइल एयर कंडीशनिंग का हम यहीं पर फिनिश करते हैं। हम नेक्स्ट पार्ट में स्टार्ट करेंगे कंडेंसर से। ठीक है, तो बने रहिएगा मेरे साथ। नेक्स्ट पार्ट मैं जल्द ही आपके सामने लेके आऊँगा। मैं हुसैनी सर आपसे आज के लिए इजाज़त लेता हूँ। गुड बाय माय स्टूडेंट्स एंड थैंक यू वेरी मच।